नमस्कार, मैं डॉक्टर आशा। आज आपको बताने वाली हूँ कुकर खांसी हो तो क्या करें। कुकर खांसी हो तो आप सीतोपलादी शुद्ध टंकण, सीतोपलादी 1 से 2 ग्राम, शुद्ध टंकण 250 मिलीग्राम की मात्रा में सुबह, दोपहर, शाम और रात को घी के साथ, घी, मक्खन अथवा मलाई के साथ आप लें और पानी उबालें और उसमें 2-4 दाने जीरे के डालें। वही जीरे वाला पानी लगातार आपको लेना है। कुकर खांसी में 2-3 दिन में लाभ हो जाएगा।